तो फर्स्ट टाइम गाइस नाइट का ब्लॉग कर रहा हूँ यार। तो आप लोग बताना यार कैसा व्यू दिखेगा। ठीक है, अभी नाइट ब्लॉगिंग करके देखते हैं एक बारी। बाइक की लाइट भी अच्छी है तो उससे देखते हैं आपको कैसा दिखने वाला है। तो नाइट का आज ब्लॉग भी करते हैं, तो बताना भाई कैसा वॉइस आएगा एंड सामने का कैसा विजिबिलिटी दिखने वाला है आप लोगों को। अगर अच्छा लगेगा मेरे को तो मैं अपलोड करूँगा। ठीक है, तो निकलते हैं गाइस यहाँ से। सो गाइस आप लोग यार मेरे को ज़रूर बताना भाई, नाइट ब्लॉग मैं फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ क्योंकि भाई मैंने पहले नाइट ब्लॉग नहीं करा है और आज करके देख रहा हूँ कैसी विजिबिलिटी रहती है, क्लियरिटी आती है कि नहीं आती है। और आप लोग कमेंट करके बताना, अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आगे भी नाइट फिर ब्लॉगिंग करा करेंगे। ठीक है। सो गाइस अभी मैं हूँ यमुना एक्सप्रेस वे पे और भाई इस पे लाइटिंग लगी हुई है अच्छी, इसलिए मैं ब्लॉगिंग कर रहा हूँ क्योंकि NH2 पे यार लाइटिंग नहीं है, इसलिए वहाँ पे नहीं करता हूँ आई थिंक। आप लोग जानते हैं क्योंकि यार इस पे अच्छी खासी लाइटिंग लगी हुई है और हाईवे भी बहुत अच्छा है नाइट के लिए और डे के लिए भी। सो अभी मैं हूँ यमुना एक्सप्रेस पे और चलते हैं भाई अपने घर। और NH2 पर पहुँचते पहुँचते आई थिंक हमको 5 मिनट तो लग जाएंगे। नाइट में बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ अलग है भाई, मतलब अच्छा सा फील आता है नाइट में बाइक चलाने का। लेकिन लाइटिंग अच्छी होनी चाहिए तभी चलाना चाहिए, विजिबिलिटी भी एकदम क्लियर होना चाहिए। ठीक है, नाइट के लिए मैं बोल रहा हूँ आपसे। और मैंने अपनी बाइक में भी अलग से बल्ब लगा रखा है, इसमें हेडलाइट वाला। मेरे को कोई 750-800 बल्ब पड़ा था, LED हेडलाइट बल्ब पड़ा हुआ है। और ये ऊपर होके जा रहा है, आप लोग देख रहे हैं, ये है लखनऊ एक्सप्रेस वे। ठीक है, और अपन को लखनऊ नहीं जाना है, अपन को जाना है NH2 आगरा, सीधे चलना है। तो भाई अभी उतरना भी है आगे से। देखिए 95 में चला रहा हूँ क्योंकि मेरे को नाइट में पता ही नहीं चल रहा। और ये हाईवे भी इतना यार क्लीन है और ज़्यादा ट्रैफिक नहीं होता है कि आप स्लो बाइक चलाओ यहाँ पे, क्योंकि अपने आप ही आप खींचोगे। पक्की बात है भाई, आप इस हाईवे पे आओगे तो अपने आप खींचोगे। और बाकी आप लोग देख सकते हैं नाइट में एकदम क्लियर विज़न दिख रहा है और विजिबिलिटी एकदम क्लियर दिख रहा है, तो इसीलिए मैं ब्लॉग कर रहा हूँ। बाकी आप लोग मेरे को कमेंट ज़रूर करना यार, प्लीज़ यार कमेंट कर दिया करो। तुम लोग लाइक भी नहीं करते, तुम्हें पता है, तुम लोग लाइक भी नहीं करते। मतलब यार 300 व्यूज़ अगर चैनल पे आ रहे हैं ना वीडियो पे, तो उसमें लाइक 100 भी नहीं पहुँच रहे, यू नो। तो भाई लाइक कर दिया करो भाई, प्लीज़ मेरे लिए एक लाइक कर दिया करो, मतलब बहुत मोटिवेशन मिलती है कसम से यार। ये मतलब 100 पार करा दिया करो लाइक्स भाई, प्लीज़ कर दिया करो। ठीक है, और किसी दिन मैं सोच रहा हूँ ना कि एक ड्रैग रेस वीडियो निकाल दें हम लोग। देखते किससे करते हैं, R15 से करते हैं या फिर NS से करते हैं या फिर इसी की सेम एक सेगमेंट और सेम CC की बाइक से करते हैं, वो मेरे ऊपर है, देखते हैं। लेकिन निकालूंगा ज़रूर मैं भाई ड्रैग रेस का वीडियो भी चाहिए। तो भाई कर दिया करो कमेंट यार, शर्मा दी क्यों भाई, कुछ तो कर दिया करो। नाइस, ऑसम, वेरी नाइस, कुछ तो लिख दिया करो भाई, कर दिया करो। ठीक है, मेरे को मोटिवेशन मिलता है कसम से अगर आप लोग कमेंट करिए तो, लाइक करते हो तो। सो गाइस आई थिंक हम लोग टोल के पीछे हैं अभी, और आगे आई थिंक टोल लग रहा है क्योंकि लाइटिंग से आप लोग देख सकते हैं। और देखिए भाई हम लोग टोल के पास पहुंच भी चुके हैं, ये टोल ही है। और मैं आप लोगों को बता दूं भाई, ये एक पहला टोल है यमुना एक्सप्रेस वे पे, और लखनऊ एक्सप्रेस उतरते हैं चढ़ते हैं तो इस पे बाइक का टोल नहीं लगता है गाइस। यहाँ पे बाइक का नहीं लगता है इस वाले टोल पे, लेकिन आप जैसे ही दिल्ली वाले नोएडा वाले पे एंटर करते हो वहाँ से बाइक का टोल कटना स्टार्ट हो जाता है। इस पर टोल बाइक का नहीं लगता है वहाँ पे। क्या सिस्टम कर रखा है भाई बाइक के लिए, मतलब अच्छा इधर से निकलना होता है यार, अलग ही चल रहा है टोल वाले की। लेट्स गो गाइस। सो गाइस यहाँ से थोड़ा सा दूर रह गया अपना NH2 दिल्ली कानपुर वाला हाईवे, और चलिए चलते हैं यार।
सो गाइस यहाँ से आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइट बिल्कुल भी नहीं है और यहाँ से मेरे को टर्न लेफ़्ट लेना है। ये देखिए मैंने टर्न लेफ़्ट ले लिया भाई। चलिए मिलते हैं आपको NH2 पर। सो गाइस ये है NH2 यार, और इस पे आप देख पा रहे होगे कि इस पे लाइट बिल्कुल भी नहीं है भाई। लाइट के खंभे तो लगे हुए हैं लेकिन लाइट ही जल नहीं रही। सो मिलते हैं आपको कहीं पे जहाँ पे लाइट होगी, वहाँ पे वीडियो एडिट करेंगे। तो गाइस यार वीडियो को यहीं पे एंड कर रहे हैं। मेरे को नहीं पता यार ये नाइट वाला ब्लॉग कैसा शूट हुआ है, आई डोंट नो, क्योंकि भाई जो विजिबिलिटी जो कैमरे में कैसे कैप्चर हो रही है नाइट की, वो चीज़ आप लोग बताना, ठीक है, और कमेंट करके बताना। फिर आगे से नाइट शूट भी करा करेंगे, अच्छा लगेगा तो। ओके, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।